ऐसी एक कैटरेज है, इसमें प्रॉब्लम आ रहा है कि ये एक साइड बिल्कुल ब्लैक कर रहा है। अब हम इसका प्रिंट निकाल के दिखाते हैं आपको। कैटरेज खोलेंगे और आपको बताएंगे इसमें क्या फॉल्ट है। सबसे पहले इसका ड्रम निकालेंगे। इसका ये पीसीआर चेक करेंगे, पीसीआर का मसला लगता है। तो गीले कपड़े से साफ करके ओके। अब ये ओके हो गया है।